तो हेलो गाइस, हम चलने वाले हैं आज देखने वाले हैं अपने मोबाइल में कैसे रिंगटोन अप्लाई करें। इसलिए आपको जाना पड़ेगा सेटिंग में और इसमें जाना पड़ेगा और इसके बाद आप 2 सिम लगा हुआ है तो आप जिस पर लगाना चाहते हैं जिस पर लगा सकते हैं। और जैसे कि मैं ये वाला लगाना चाहता हूँ तो ये बच गया और ठीक मुझे ये चाहिए तो मैं इस पर ओके कर देता हूँ।